वो सुबह से उल्टियां करने जा रही है। आप इसे संभालो, मैं डॉक्टर को फोन करके आता हूँ। सुबह सुबह उल्टियां? अरे भाई, रात को बिस्तर में ऐसा कौन सा इंजन गर्म कर दिया था जो सुबह सुबह भाभी जी का सिस्टम ही जवाब दे दिया? लगता है रात को कुछ ऑयलिंग ज्यादा हो गई थी जो इनका सिस्टम ही जवाब दे रहा है। बात तो सही है। तो बेटा, ये घबराने वाली बात थोड़ी ना है, ये तो खुशी की बात है। तू पापा और मैं दादी बनने वाले हैं। है क्या? हाँ। जरा अब यहाँ देखो, दादी जी ने तो बिना चेक किए ही बता दिया कि सामान ठिकाने लग गया है।